चैनल पे आप लोगों का स्वागत है। और पहले का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप मेरे वीडियो को बहुत अच्छी तरह से देखते हैं, इसलिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और हम आप लोग को आज एक बात बताएंगे, आपका जो भी आरसी है, ज़्यादातर यहाँ से पॉइंट से आवाज़ आने लगता है टप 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 करके, और लोग परेशान हो जाते हैं क्या दिक्कत है, बाइक के इंजन में आवाज़ आ गया कि कहीं और से आवाज़ आ रहा है, परेशान हो जाते हैं। यहाँ तो टैंक के थोड़ा सा आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक छोटा सा पैनल होता है, तो ये देख रहे हैं आप लूज़ है, तो इसको भी ज़्यादातर टाइट करके रखें। अभी आपको दिखाते हैं कैसे इसको ओपन करके इसको इसमें देखते हैं क्या बात है कि आवाज़ आ रहा है। तो अब यहाँ पे एक की होल बना रहता है, यहाँ से आप चाबी लगा के अगर आप घुमाते हैं और यहाँ से आप सीट खोल लेंगे। सीट खोलने के बाद आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे एक दिया रहता है लॉक, जो कि आप अगर ओपन करते हैं खींचते हैं तो आगे का टैंक का कवर आगे वाला खुल जाएगा। तो आप इसको स्लोली खींचेंगे, खुल गया। हम आपको दिखाते हैं कि ऐसे सीधा हैंडल करके आप इसका यहाँ से ओपन कर लेंगे। और हमेशा ज़्यादातर दिक्कत ये होता है कि ये जो है बैटरी में यहाँ पे एक रबर लगा रहता है। अभी देखिए फ़िलहाल इसका रबर गिर गया था, इसलिए डब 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 आवाज़ कर रहा था। अभी इसको मोटा एक रबर जैसा ही है, इसे बांधे हुए हैं। तो हमेशा आप ध्यान रखिए यहाँ पे जो रबर है, जो अगर गिर जाता है या आप सर्विसिंग करा रहे हैं तो एजेंसी वाले उसको क्या करते हैं कि गलती से भूल जाते हैं, लगाना ही भूल जाते हैं। आप अगर ध्यान नहीं देते हैं तो लगाना ही भूल जाएंगे। जैसे कि इस केस में हुआ था कि इसमें लगाना ही भूल गए थे वो लोग। अब हम आए घर पे, रास्ते में डब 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 आवाज़ आ रहा था। हम सोच रहे थे क्या बात है कि आवाज़ बार बार आ रहा है। तो अभी खोल के इसको ओपन करके देखे और सोचे आप लोग को भी दिखा दे, क्योंकि आप लोग भी परेशान हो जाते होंगे कि क्या दिक्कत है कि आवाज़ आ रहा है। तो आइए हम आप लोग को दिखाते हैं यहाँ पे कैसा लॉक लगा रहता है। और इससे घबराना नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अंदर की तरफ से एक रबर वाला लॉक रहता है और इधर से गया रहता है। तो अभी फ़िलहाल के लिए इधर से खींच के इसमें हम लगा दिए हैं और इसको हम आराम से सेट कर लेंगे। लॉक इसका दोनों लॉक इधर से मिला के आराम से सेट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बार बार आते रहेगा मेरे चैनल पर। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि अभी चैनल छोटा है, धीरे धीरे आप लोगों की कृपा से बढ़ते रहेगा। ठीक है, धन्यवाद।